हेलो दोस्तों, अगर आपके पास BS6 एक्टिवा है तो आपको ये प्रॉब्लम आती होगी। यहाँ से आवाज़ आती है खर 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 की। कंपनी ने क्या बनाया पता नहीं चल रहा। ये पूरा जो पीछे का पोर्शन है, पूरा जो ये एसेसरी है, पूरा मतलब हिलता रहता है, वाइब्रेशन करता रहता है। इसका कोई स्क्रू ऐसा है भी दिया नहीं जिससे हम फिट करके इसकी आवाज़ को ख़त्म कर सके। तो मैं आपको दिखाता हूँ कैसे आप इस गैप को दूर कर सकते हो और इससे वाइब्रेशन की जो आवाज़ आती है उसे कैसे ख़त्म करें। ज़्यादा खर्चा नहीं होगा, मात्र 15-20 रुपये में आप घर पे भी कर सकते हैं। ये देख सकते हैं आप, ये डबल टेप यहाँ पे लगाई हुई है कंपनी ने। तो ये ढक्कन के लिए, जो गैप पड़ जाती है उसे कम करने के लिए। लेकिन कंपनी ने जो ढक्कन के लिए दिया है वो पूरा ये सिस्टम ये पूरे पैनल पे देना चाहिए। आप देख सकते हैं, ये मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे पूरा ये जो पीछे का ढक्कन का ये है, ऐसे हिलता है तो आवाज़ करता है। तो वहाँ पे आप डबल टेप लगा के इसे ख़त्म कर सकते हैं। ये आप देखिए, पूरा ये गाड़ी अभी नया है एकदम। देखिए आप, ये पूरा हिलता है और कहीं पे भी ऐसा कोई स्क्रू के कुछ भी नहीं दिया, नट बोल्ट, जिससे हम इसे टाइट करके इसकी आवाज़ को ख़त्म कर सके। तो ये कस्टमर मेरे पास लेके आया है कि गाड़ी नया है फिर भी आवाज़ आ रही है। तो मैंने कहा चलो एक वीडियो छोटा सा बना देते हैं, ताकि अभी तो एक्टिवा बहुत बिक रही है तो आप भी इसे ऐसे कर सकते हैं। अभी देखो, मैंने इसके अंदर टेप लगा दिया है। अब इस जो गैप थी वो दूर हो गई। ये वाली टेप है डबल टेप, हार्डवेयर पे मिल जाएगी। जहाँ जहाँ पे आपको दिख रहा है कि ये हिल रहा है और थोड़ी सी भी गैप है, वहाँ पे आपको इसके टुकड़े करके ऐसे लगा देने हैं। ये आप देख सकते हैं। तो ये डबल साइड से चिपकती है, तो ये वाइब्रेशन को एकदम कम कर देगी और जिससे आपकी गाड़ी जब चलेगी तो जो आवाज़ आती है खिन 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 ऐसी, वो नहीं आएगी। ये आप देख सकते हैं, जो पूरा हिल रहा था वो ख़त्म हो गया। यहाँ पे लगाई है। पहले इसकी कैसी आवाज़ थी मैं आपको बताता हूँ।